का रेंज क्या होता है? वो तो तुम्हारा एक नॉर्मल एक मैंने एवरेज बताया तुमने, वैसे रेंज क्या होता है? नॉर्मल रेंज क्या होता है? 100 to 130, ठीक है, ये है सिस्टोलिक। ठीक है, डायस्टोलिक में 75 से 80, ठीक है। तो ये तुम्हारा हो गया नॉर्मल रेंज ब्लड प्रेशर का। 30 से 130 से 140 तुम्हारा मॉडरेट हाइपरटेंशन, ठीक है। 40 से 50 तुम्हारा ग्रेड 1 हाइपरटेंशन, 50 से अबव तुम्हारा ग्रेड 2 हाइपरटेंशन, ठीक है। तो ब्लड प्रेशर कहाँ कहाँ ये करते हैं हम लोग, मेजर करते हैं। एक हमारा हो गया ब्रेकियल आर्टरी, ठीक है, और एक हमारा हो गया फीमोरल आर्टरी, ठीक है। ब्रेकियल आर्टरी में जब करेंगे उसको हम इधर ऑस्कल्टेशन में हम क्यूबाइटल फोसा के ऊपर स्पेसिफिकली इधर एक टेंडन है, लिगामेंट है। ये लिगामेंट हमारा बाइसेप्स ब्रेकाई का है। ये एक टेंडन, सब लोग टच करके देखो, एक हार्ड टेंडन है, ठीक है। उसके ऊपर हम स्टेथोस्कोप का बेल रखें, डायफ्राम रखेंगे, ठीक है। और पैल्पिटरी मेथड में हम लोग रेडियल में ये करेंगे, ठीक है। तो ब्लड प्रेशर का प्रिंसिपल क्या होता है? जैसे ये हमारा हो गया ब्लड प्रेशर मशीन, ठीक है, इसको हम कहते हैं स्मिग्मो मैनोमीटर, ठीक है। इसके पार्ट्स हैं, जैसे ये इसको क्या कहते हैं? बीपी कफ या फिर रिवारोकी कफ, ठीक है। रिवारोकी कफ अगर बोलोगे तो ज़्यादा जो ये कर लेगा, मतलब वाइवा लेगा, वो ज़्यादा इम्प्रेस होगा, क्योंकि ये मेडिकल टर्म है, ठीक है। तो इसको क्या कहेंगे? ठीक है। और इसको क्या कहेंगे? नहीं, पूरा स्मिग्मो मैनोमीटर, ठीक है। ये तुम्हारे हो गए ट्यूब्स, ठीक है, और ये हो गया तुम्हारा हैंड पंप, ठीक है, और ये तुम्हारा हो गया स्क्रू, ठीक है। तो इससे जैसे हम प्रेशर ये करेंगे वैसे ये हो गया हमारा मर्क्यूरी, ठीक है। ये मर्क्यूरी ऊपर तक जाएगा, ये है मर्क्यूरिक टैंक और ये है मर्क्यूरी का स्विच, ठीक है। इधर आके सारा मर्क्यूरी जमा होता है। इसको जब हम ऐसे रहता है नॉर्मली, इसको जब हम ऑन करेंगे तभी ये ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें देखते रहना है कि बीपी लगा दिया उसके बाद तुम प्रेशर ये कर रहे हो बट ये जा नहीं रहा है ऊपर, ठीक है। ये सब ये करना है, देखना है, ठीक है। तो अब जब प्रेशर क्रिएट होता है तब ये इन्फ्लेट होता है, ठीक है। इन्फ्लेट होने के बाद ये जो हमारा ब्रेकियल आर्टरी है उसको ओक्लूड कर देता है। ब्लड तो हमेशा जा रहा है आर्टरीज से, बट ये जब प्रेशर ज़्यादा कर देता है तब ब्लड आना बंद हो जाता है आर्टरी से, ठीक है। उसके बाद जब हम धीरे धीरे करके इसको हम टाइट करके हम ये करेंगे ताकि इससे एयर ना निकले, फिर हम इसको धीरे धीरे ऐसे छोड़ते रहेंगे और ये गिरता रहेगा, ठीक है। पैल्पिटरी मेथड में जब हम पल्स उसका चेक करेंगे पहले कि हम लोगों को पल्स फील आ रहा है कि नहीं, फिर हम प्रेशर को इंक्रीज़ करेंगे, फिर 200 तक हम लेके जाएंगे। नॉर्मली कोई भी पेशेंट हो सबसे पहले उसको 200 या 180 तक लेके जाना है, ठीक है, प्रेशर ये करके। फिर धीरे धीरे जब छोड़ोगे तो फर्स्ट जैसे ही तुमको इधर पल्स आना फील हो जाएगा, तुम यहाँ पर देखोगे कि कौन से लेवल पे आके ये पल्स फील हो रहा है, वो हमारा हो गया सिस्टोलिक, ठीक है। पैल्पिटरी मेथड में सिर्फ सिस्टोलिक दिखते हैं, डायस्टोलिक नहीं दिखता है, ठीक है। डायस्टोलिक देखने के लिए हम ऑस्कल्टेटरी मेथड यूज़ करेंगे, लगा के इधर लगा के हम सुनेंगे। जब हम प्रेशर गिरता जाएगा तब एक आवाज़ सुनाई देगा,
एक साउंड सुनाई देगा, उसको कहेंगे कॉरोट कॉफ साउंड्स, कॉरोट कॉफ, ठीक है, कॉरोट कॉफ, ठीक है, कॉरोट कॉफ साउंड्स। जब जहाँ से जिस लेवल पे वो साउंड सुनाई देगा वो हो गया हमारा सिस्टोलिक। फिर ऐसे करते हम छोड़ते जाएंगे, उसको ये करते जाएंगे, तो लास्ट जहाँ पर आके वो साउंड मफल हो जाएगा या फिर सुनना बंद हो जाएगा, वो हमारा हो गया डायस्टोलिक बीपी, ठीक है। तो कैसे कैसे करेंगे, पहले प्रेशर बढ़ाएंगे, फिर धीरे धीरे करके उसको छोड़ेंगे। जिस लेवल पे हमको पैल्पेटरी मेथड में पल्स आएगा वो हमारा सिस्टोलिक, ठीक है। पैल्पेटरी मेथड में डायस्टोलिक नहीं दिखता है, ठीक है। और हम एक हमारा हो गया ब्रेकियल आर्टरी और एक हमारा हो गया फीमोरल आर्टरी। तो फीमोरल आर्टरी वाला हम कहाँ पर चेक करेंगे, पॉप्लिटियल फोसा में, ठीक है, ठीक है। तो फिर और इसको बीपी कफ को या फिर लीवर की कफ को कहाँ पर ही करेंगे, बाइसेप्स में करेंगे, जो हमारे हार्ट के लेवल पे होगा, ठीक है, ना ज़्यादा टाइट ना ज़्यादा लूज। लगाने के बाद हम ये करेंगे कि 2 फिंगर्स उसके अंदर जा रहा है कि नहीं, चेक करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा हो गया बीपी का, ठीक है। तो हाइपरटेंशन किसे कहते हैं, कौन से रेंज पे, अबव 140 को हम प्रॉपर हाइपरटेंशन कहते हैं, ठीक है। और बिलो 100 अगर हुआ तो हाइपोटेंशन, ठीक है। हाइपोटेंशन मतलब लो बीपी, हाइपरटेंशन मतलब हाई बीपी, ठीक है। तो अभी कोई सब्जेक्ट बनेगा, सबको ही बनना पड़ेगा, क्योंकि एक बार रीडिंग सेम आने लगा तो सब लोग एक ही बोलते रहेंगे, ठीक है, इसलिए चेंज होता रहेगा। तुम बन जाओ, बैठो, चलता हुआ आएगा, हाफता रहेगा, या फिर कोई भी पैल्पिटेशन होगा, एक्साइटेशन होगा, या फिर एंटिसिपेशन होगा, तो उसके वजह से बीपी हमारा डिफरेंट रीडिंग आ सकता है, ठीक है। हमेशा 3 रीडिंग्स लेंगे, लास्ट 2 रीडिंग्स में सबसे ज़्यादा जो होगा उसको हम ये करेंगे, बेस्ट मानेंगे, ठीक है। और हमेशा जब भी हम बीपी को रखेंगे हमारे आई लेवल पे होना चाहिए, जो ये हमारा बीपी मेजरमेंट है। नहीं, इधर ही रखो, थोड़ा सा नीचे चलिए, ये करो। और हमेशा कोशिश करना कि पेशेंट का जो हाथ है वो किसी एक लेवल पे रखे, ऐसे नहीं कि पूरा नीचे रहे या फिर ऊपर रहे, ठीक है, किसी एक लेवल पे उसको होना चाहिए। वो ब्लड ग्रेविटी ये करता है, बाद में पता चलेगा। नेक्स्ट क्लासेस में तुम लोगों को पोस्चर के बारे में बताएंगे, बीपी विद द रिलेशन टू पोस्चर, कि कौन से पोस्चर में क्या दिक्कत है, ठीक है। और जब भी हम इसको बांधेंगे, ये क्लोथ्स होने चाहिए ऊपर, हाँ, तो नॉर्मली तो बेयर स्किन पे करना चाहिए, तो ये एप्रिन नहीं कर दो, हटा लो, नहीं, कभी भी ऐसे फोल्ड नहीं करना है, फोल्ड करने से इधर टाइट पड़ जाएगा और ब्लड ये हो जाएगा, ठीक है, ये कर लो। देखो, जब भी इसको ये करोगे तब कोशिश करना ये जो पाइप से वो तुम्हारे इस साइड से क्यूबाइटल फोसा के सामने से निकले, ठीक है। ब्रेकियल आर्टरी जो है वो इधर आके बाइफरकेट करता है रेडियल आर्टरी और अल्नर आर्टरी में, तो वैसे ही इसको ये करना है, रखना है, ठीक है, ऐसे करके एकदम टाइट बांधना है। नहीं एकदम टाइट भी नहीं, लूज भी नहीं, 2 फिंगर इनसाइड, ठीक है। उसके बाद देखना है कि 2 फिंगर्स अंदर जा रहा है कि नहीं, ठीक है।
फिर इसको टाइट करना है, ठीक है। पहले उसका पल्स ये करना है, देखना है कि पल्स आ रहा है कि नहीं। हाँ, 200 कैमरा भी ठीक है। मुझे एक रीडिंग आया है, मैं तुम लोगों का देखना चाहूँगा, ठीक है। अब तुम सब लोग ये करना। लेके जाना है, फिर पल्स फिर स्टार्टिंग से पल्स फील हो गया तो पहले पल्स हम ये करेंगे, देखते रहेंगे कि पल्स हम लोगों को फील हो रहा है कि नहीं। फिर जब हम ये करेंगे तब पल्स आना बंद हो जाएगा, क्योंकि ब्लड ऑक्लूड हो गया, ब्लड इधर आके ख़त्म हो गया, इधर तक कोई फ्लो नहीं है। फिर जब हम छोड़ेंगे, जब फिर से उसको जगह मिलेगा, आर्टरी को जगह मिलेगा ब्लड ये करने का, तो पल्स आने शुरू हो जाएंगे, पल्स आना शुरू हो जाएगा। और जहाँ पर पहला बीट तुमको फील होगा पल्स, वो तुम्हारा हो गया सिस्टोलिक, ठीक है। ऐसे नहीं, एक साथ नहीं सर, धीरे धीरे ये करना है। पल्स कैसे ये करते हैं? पेन होल्डिंग पोजीशन पकड़ो ये, पेन दे अब इसको धीरे धीरे करके रिलीज करते रहो। एक साथ धीरे धीरे आना चाहिए, ऐसे नहीं, रुक रुक के नहीं आना चाहिए, रुक रुक नहीं, एक साथ ही। एक साथ धीरे धीरे करके छोड़ते रहो। हाँ, तू उधर लूज करते जा धीरे धीरे शिवा। पल्स फील आया? कितना आ रहा है? 26/82 आ गया, दोनों आ गए एक साथ। नहीं 136 अरे ऊपर का सिस्टोलिक आया सर 136 फिर से करो। फिर से करना दोनों की सेम है, दोनों आए, दोनों में जो एक ही साथ उसने रुक रुक के मत करो, एकदम। कितना आया नहीं आया, रुक तू मत चेक कर। पहले इसका पल्स फील करो। अभी ये करो। बस फील हो रही है ना। हाँ सर 80 तक आ रहा है। दूसरा करो। देखो, नॉब को धीरे धीरे छोड़ो, ठीक है, जल्दबाजी नहीं करना है, धीरे धीरे करके छोड़ो, क्योंकि ये तुम्हारा क्लिनिकल है। ये भाई छोड़ डॉक्टर होना इंजीनियर नहीं, तोड़ दिया, हो गया ना खराब। खराब नहीं वो मस्त नहीं निकला है। नहीं खराब देखो, सर वो देख प्रेशर ऐसे बढ़ाने के बाद नॉब को देखो, धीरे धीरे करके ऐसे इसकी तरफ आंख रख के ये करना है, ठीक है। नीचे गिर जाओ। ठीक है, ऐसे करके ये होगा।
ठीक है, धीरे धीरे करके ठीक है। अभी दूसरे हाथ में देखते हैं, इसको लगाओ। कितने पर आ रही है वही है एक हाथ में 3 बार करके। कितना है नहीं करते ऐसे नहीं, सीधे नहीं करो। पर ये साथ का तो पता है 110 आया था पहली बार दोनों हाथ का अलग अलग होता है। कभी कभी अलग अलग हो सकता है, तो फिर दिक्कत हो सकता है उसके हाथ में। ठीक है, एक हाथ में दिक्कत है। दो उंगली कैसे डाल के मत देखो। पकड़ो। पहले इसका ये करो, पल्स फिल करो।